मारफा विलेज 10,000 फीट की ऊंचाई पे बसा हुआ ये मुस्तांग ज़िले में गांव छोटा सा मारफा। आज सुबह सुबह की बात है जब हम निकल चुके थे मारफा विलेज एक्सप्लोर करने के लिए। हमें कुछ आइडिया नहीं था कि विलेज में क्या है क्या नहीं है, लेकिन जो भी था बहुत ही अद्भुत था। याक को हाय हेलो करके हम धीरे धीरे विलेज के और अंदर निकलते हैं। वहाँ हमें कैफ़ेज़ दिखते हैं जो अभी ओपन हो रहे होते हैं। उनको छोड़ के हम आगे निकलते हैं बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री के लिए। बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री अपने आप में बहुत ही खूबसूरत मोनेस्ट्री है मारफा का, जिसे मैं रिकमेंड करूँगा कि आप सभी लोग यहाँ आएँ। आगे जाते हैं, हम व्यूज़ देखते हैं जहाँ से हमें पूरा मारफा विलेज दिखता है। फिर वहाँ से हम बुद्ध मोनेस्ट्री के अंदर जाते हैं, मेडिटेट करते हैं। मेडिटेट करने के बाद फिर हम बाहर आते हैं। बाहर आने के बाद कैफ़े में रुकते हैं। कैफ़े में अंकल से कुछ बातें होती हैं वहाँ के लोकल से, उनको बाय बोलते हैं और फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।